फ्रेंड्स, अभी जो आप कार देख रहे हो यह दुनिया की सबसे फास्टेस्ट कार है। और क्या आपको मालूम है ट्रेन के डिब्बे के पीछे आखिर यह क्रॉस साइन क्यों होता है? और आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के सबसे क्वाइटेस्ट एरिया के बारे में बताऊंगा, जहां पर आप अपने दिल की धड़कन और पेट की गड़गड़ाहट को भी आसानी से सुन सकते हो। और क्या आपको मालूम है किसी भी पेज या कागज को फाड़ते समय एक अजीब सी आवाज़ जनरेट होती है? आखिर ऐसा क्यों होता है? तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग रैंडम फैक्ट्स बताऊंगा, तो इस वीडियो को जरा भी मिस मत करना। फैक्ट नंबर 10। दोस्तों, एक साइंटिफिक रिसर्च में पता चला है कि ह्यूमन आईब्रो में 550 हेयर मौजूद होते हैं, जिसके कारण यह रिसर्च अपने आप में रेयर तो जरूर है। फैक्ट नंबर 9। अभी जो आप इमेज देख रहे हो यह दुनिया की सबसे फ्लैटेस्ट कार मानी जाती है, क्योंकि फ्लैट सरफेस से इसकी हाइट मैक्सिमम 90 इंचेस है। और इसे बनाने वाली फ्लैट कंपनी का मानना है कि इसकी मैक्सिमम स्पीड 220 किलोमीटर पर आवर है, जो कि इसे अपने आप में अमेजिंग तो जरूर बनाती है। फैक्ट नंबर 8। दोस्तों, दुनिया में बहुत बड़े बड़े टीवी शोज है, लेकिन क्या आपको पता है इस दुनिया में सबसे ज्यादा देखे जाने वाला शो कोई विदेशी नहीं बल्कि अपना इंडियन है, जिसका नाम द कपिल शर्मा शो है, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा देखे जाने वाले टीवी शोज में से एक है। और इस पर हर भारतीय को गर्व होना चाहिए। फैक्ट नंबर 7। तो दोस्तों, अगर आप बाइक चलाने के शौकीन है तो यह फैक्ट स्पेशली आपके लिए ही है। क्या आपको मालूम है इंडिया में चप्पल पहनकर बाइक चलाना गैर कानूनी है? तो हाँ फ्रेंड्स, गवर्नमेंट के द मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के तहत चप्पल पहनकर बाइक चलाना गैर कानूनी है। अगर इस फैक्ट के बारे में आप पहले भी जानते थे तो हमें कमेंट करके जरूर बताना। फैक्ट नंबर 6। बुगाटी, जो कि पूरी दुनिया में मोस्ट एक्सपेंसिव कार बनाने के लिए फेमस है, लेकिन क्या आपको मालूम है एक बुगाटी कार में एक टायर की कीमत मैक्सिमम 14 लाख रुपए होती है। शायद इसी कारण बुगाटी कार कलेक्शन ओनली 500 कार है, जो कि बड़े बड़े रिच पर्सन और अदर पर्सन्स के लिए बनाई गई है। फैक्ट नंबर 5। दोस्तों, बच्चों की पसंद ओरियो बिस्कुट, जो कि आपने कभी ना कभी खाया या देखा तो जरूर होगा, लेकिन क्या आपको मालूम है ओरियो बिस्कुट के इस यूनिक से डिजाइन को बनाने में 4 साल लगे थे। और इसके डिजाइनर विलियम ए ने 1952 में इसे लॉन्च किया था। और इसी यूनिक डिजाइन के कारण यह बिस्किट लोगों की पसंद भी है। फैक्ट नंबर 4। लायर बर्ड, जो कि दुनिया में पाए जाने वाला अजीब पक्षी है, जो कि किसी भी पक्षी की आवाज निकाल सकता है। और यह ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में पाए जाते हैं और यह बहुत ही इंटेलिजेंट भी होते हैं। फैक्ट नंबर 3। आखिर ट्रेन के पीछे एक्स साइन क्यों होता है? तो फ्रेंड्स, यह सिंपली ट्रेन के आखिरी डिब्बे को बताता है। यदि यह एक्स साइन वाला डिब्बा नहीं होता है तो वह ट्रेन आपातकालीन स्थिति में माना जाता है, और इसी के कारण प्रत्येक ट्रेन के आखिरी डिब्बे पर एक्स साइन मौजूद होता है। फैक्ट नंबर 2। एनहोलिक चेंबर, जिसको धरती की सबसे शांत जगह माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर आप अपने फेफड़ों की ध्वनि और दिल की धड़कन के साथ साथ पेट की गड़गड़ाहट को भी आसानी से सुन सकते हो। इसी कारण इसे अर्थ का क्वाइटेस्ट एरिया भी माना जाता है। फैक्ट नंबर 1। दोस्तों, कागज फाड़ते समय एक अजीब सी आवाज आती है, जो कि आप सुन सकते हो। तो आखिर यह आवाज क्यों आती है? तो फ्रेंड्स, कागज जो कि सेल्यूलोज के रेशों से बना होता है, और जब हम कागज को फाड़ते हैं तो वे रेशे एक एक करके टूटते हैं, जिनके कारण इनमें कंपन पैदा होता है और जिससे कागज फाड़ते समय आवाज जनरेट होती है। तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।